एक्चुअली मो झील को आज टे कोल्ड आउ कफ हो जाए मुझे गोटे ड्रिंक बनाऊँगी आ भाविली कि आपंक सहित भी सेयार करदेवी। मुझे अदा गोलमरीच टे नहीं सहित तुलसी पत्र आ हनी नहीं अदा गोलमरीच को टे छेचिदेवी। तापर मु 2 कप पानी नहीं आ 2 कप पानी रे मो तुलसी पत्र 10 ରୁ 12टा तुलसी पत्र अच्छी पकईदेवी आ से अदा गोलमरीच छेचिकी जो रखीदी से पकईदेवी। पानी फुटी फुटी ऑलमोस्ट हाफ हो गला। एबे मु टेस्ट हिसाब से एथिरे हनी ऐड करी। गोटे छोट कप्रे मु 1.5 टीस्पून हनी ऐड करुँची आ से ड्रिंक रू टिके मिसेली। तापर मु टिके पानी भी एथिरे मिसेली कहीं यहाँ बहुत कंसंट्रेटेड थाए तो छुआ मानक बहुत जोरे राग लगे से मैंने खाई पारे माने पी पारे से टिके पानी मिसेकी मुझा को टिके एडजस्ट करदेली। एबे मु जाऊँगी झील को देवी देखा ताको केमती लगुच। Delicious. ओके ओके